والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد فبسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی مبارک سیرت ہمارا موضوع گفتگو ہے اور آج ہماری چوتھی نشست ہے. اللہ تعالیٰ اس کورس کو ان نشستوں کو ہمارے لیے دین و دنیا کی خیروں کا برکتوں کا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے ساتھ کامل وابستگی کا آپ کی محبت الفت میں اضافے کا ذریعہ بنے. سیرت مبارکہ کے حوالے سے ہم اپنی گفتگو میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک نسب نامے کو ذکر کر چکے ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ تک ہم پہنچ چکے ہیں اور ولادت مبارکہ کہ اسے پہلے ہم نے آپ کے مبارک سلسلہ نسب کو ذکر کیا جو یہ موجود ہے آپ کے سامنے. میں نے عرض کیا تھا کہ اسے آپ تھوڑا سا اگر یاد کر لیں گے کم از کم ہاشم تک, ورنہ اگر آپ عدنان تک یاد کر لیتے ہیں ان کے چار پشتوں کے بعد پھر آگے حضرت اسماعیل اور آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور یہ نسب آدم علیہ السلام تک جاتا ہے, تو اس کی بہت برکتیں ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ نے کوشش کی ہوگی, یہ آج انشاءاللہ پریزنٹیشن بھی آپ کے پاس آ جائے گی تو اس میں سب کچھ لکھا ہوا ہے, اسے دیکھ کے آپ یاد کریں, اسے حفظ کرنے کی کوشش کریں. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت سے پہلے اصحاب فیل کا واقعہ پیش آیا اور اس سال کو جب یہ واقعہ پیش آیا اسے عام الفیل کہتے ہیں, عام سال کو کہتے ہیں عربی زبان میں. عام الفیل کا مطلب ہاتھی والا سال, ہاتھیوں والا سال, جس سال میں ہاتھیوں والا واقعہ یعنی ابرحہ کی تباہی اور بربادی والا واقعہ, بیت اللہ کی حفاظت والا واقعہ, پرندوں کے کنکر پھینکنے والا واقعہ پیش آیا اسے عام الفیل کہا جاتا ہے. عام الفیل اس واقعے کے 55 دن بعد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت ہوئی ہے. ولادت مبارکہ کے بارے میں بھی بہت سی روایات ہیں, سیدہ آمینہ کے مختلف تذکرے ہیں کہ جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت ہوئی تو میں نے ایک نور دیکھا, وہ نور آسمانوں تک بلند ہوا اور میں نے اس نور میں شام کے محلات دیکھے. اللہ تعالیٰ نے مجھے شام کے محلات دکھائے. کسرا کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے آتش کدہ کے اندر جو صدیوں سے آگ جل رہی تھی کبھی نہیں بجھی تھی, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت کے وقت وہ آگ بھی بجھ گئی. اللہ رب العزت کی طرف سے یہ کچھ اشارات تھے. بحیرہ ساوا ایک سمندر ہے اب یہ دریائے نیل کے قریب, نیل اور فرات کے درمیان میں, اس کا پانی خشک ہو گیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آمد کے وقت کے ان مختلف علامتوں کو, نشانیوں کو ارحاسات کہا جاتا ہے کہ دنیا کے اندر کائنات میں ایک عظیم ہستی, عظیم شخصیت اللہ رب العزت نے مبعوث کی ہے جس کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت ہوئی اور ولادت کے ساتھ ہی برکات کا ظہور شروع ہو گیا. عربوں کے ہاں دستور تھا کہ جب بچے پیدا ہو جاتے, چھوٹے نو مولود بچوں کو وہ اپنے شہروں میں نہیں رکھا کرتے تھے, مکہ میں, مدینہ میں, جو بڑے اب یہ کہہ لیجئے کہ نسبتاً زیادہ آبادی والے علاقے تھے وہاں نہیں رکھا کرتے تھے. دستور یہ تھا کہ بچے کی ولادت کے بعد اسے کسی دیہات میں بھیج دیا جاتا تھا, کسی قبیلے کے بھیج دیا جاتا تھا تاکہ بچہ کھلی فضا کے اندر رہے, اس کی پرورش ہو, اس کے اعضاء بھی مضبوط ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ فصیح اور بلیغ بھی ہو. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب مبارک ولادت ہوئی ہے عربوں کے ہاں اسی دستور کے مطابق کچھ دن تک تو آپ کی والدہ ماجدہ نے آپ کو دودھ پلایا اور ابو لہب کی جو باندی تھی, خادمہ تھی, صوبیہ اس کا نام تھا, اس نے بھی آپ کو دودھ پلایا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی رضائی والدہ حضرت صوبیہ ہے.
हज़रत सोविया रज़ी अल्लाह तआला ने आपको दूध पिलाया, और उसके बाद चंद दिनों बाद फिर वही अरबों के दस्तूर के मुताबिक बहुत से दीगर मुख्तलिफ कबाइल से ख़वातीन आया करती थी बच्चों को लेने के लिए, तो आपकी विलादत के वक़्त भी तशरीफ़ लाएँ। कबीला बनू साद, ये लिखा हुआ है आपके सामने, कबीला बनू साद से एक काफ़िला मक्का मुकरमा में बच्चों को लेने के लिए आया, और उस काफ़िले के अंदर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी थी, और हज़रत हलीमा अपनी उस कैफियत को कबीला बनू साद से निकलने को ख़ुद बयान करती हैं कि मैं अपने खामन के साथ निकली, हारिस उनके खामन का नाम था, मैं और बहुत सारी ख़वातीन हम निकलीं, और अरबों का दस्तूर ये था कि बच्चों के लिए ख़वातीन जाया करती थी, और कोशिश होती थी कि उस बच्चे को गोद लें कि जो थोड़ा खाते पीते घराने का है। हम निकलीं और मक्का मुकरमा में जब आईं तो कोई खातून ऐसी नहीं थी जिस पे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश ना किया गया, वो पंखा चला दिया थोड़ा, कोई खातून ऐसी नहीं थी कि जिन पे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश ना किया गया हो। आती मुख्तलिफ पता चलता कि फ़लाँ फ़लाँ घर के अंदर विलादत हुई है, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पेश किए गए, मेरे ऊपर भी पेश किए गए, लेकिन जब पता चलता कि इनके वालिद मोहतरम नहीं हैं, मैंने अर्ज़ किया था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा किए गए, आपके वालिद मोहतरम का पहले ही इंतकाल हो गया था, तो जब पता चलता कि वालिद मोहतरम नहीं हैं तो कोई भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद लेने के लिए तैयार नहीं है, हज़रत हलीमा भी तैयार नहीं, सारी ख़वातीन ने बच्चे ले लिए, गोद ले लिए। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये बात ना पसंद लगी कि सारी ख़वातीन तो बच्चे लेके जाएं और मैं खाली हाथ जाऊं। इस सोच से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने खामन से मशवरा किया और कहा कि मेरा ऐसे खाली हाथ जाने को दिल नहीं कर रहा, तो मैं इस बच्चे को गोद लेना चाहती हूँ। खामन ने कहा कि ले लो, अल्लाह इसमें हमारे लिए खैर रख देगा। हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मैंने अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब गोद लिया तो गोद लेने से मेरी तो पूरी कायनात ही बदल गई, मेरी तो पूरी कायनात ही बदल गई। कहती हैं कि जब हम अपने डेरे पे आए, अपने खामन के साथ, तो खुद मेरी अरब उस वक़्त जब का ये वाक़या है मक्का में, और उसके कुर्ब व जवार में काहत पड़ा हुआ था, खुश्क साली थी, जानवर भी बिल्कुल नहीफ कमज़ोर। ख़ुद बयान फरमाती हैं कि हमारे साथ एक ऊँटनी थी और एक हमारे पास एक गधा था, गधी थी सफ़ेद रंग, वो भी बिल्कुल दुबली पतली लागर, ऊँटनी भी बिल्कुल दुबली पतली लागर, ऊँटनी से अगर दूध धोना चाहते तो एक कतरा भी दूध का नहीं निकलता था, और मेरा एक और बेटा भी था छोटा दूध पीता, वो रोता रहता था, मैं भी उसको दूध पिलाने के काबिल नहीं थी। जब मैंने गोद ले लिया, अपने डेरे पे आए मक्का के साथ, तो रात हमने वहीं गुजारनी थी, आके मैंने जब सीने के साथ लगाया अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, दूध पिलाना शुरू किया तो आपने दूध पीना शुरू कर दिया, और अल्लाह ने मुझे इतनी हिम्मत दे दी, मेरी ये कैफियत हो गई कि अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल सहर होकर दूध पिया, और आपके दूध पीने के बाद मेरे बेटे की बारी आई, मेरे बेटे ने दूध पीना शुरू किया और मेरे बेटे ने भी सहर होकर दूध पिया। जब रात हुई, मेरा बेटा कई दिनों के बाद पहली मर्तबा सुकून से सोया, सोता नहीं था रात को, नींद आई क्योंकि वो पेट भर के उसने दूध पिया था। मेरे खामद दूध लेने के लिए ऊँटनी के पास गए, धोना शुरू किया, इतना दूध ऊँटनी ने दिया उस रात में कि हम दोनों ने भी सहर होकर दूध पिया, कई दिनों के बाद सहर होकर दूध पिया। ये पहली बरकत का जहूर था, सईदा हलीमा बयान फरमा रही हैं। फरमाती जब सुबह हुई तो हम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके जब अपने कबीले की तरफ रवाना हुए, तो मैं अपनी गद्दी पर सवार थी, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने गोद लिया हुआ है, अपनी सारी जो ख़वातीन हैं कबीले की वो भी साथ में हैं। जब हमने सवारी पे सवार हुए, सफ़र शुरू किया, तो वो ऊँटनी मेरी सवारी
कि जब मक्का आते हुए सारा काफिला परेशान हो गया था कि हलीमा बड़ी सुस्त है सवारी तेरी, तेरी वजह से ताखीर हो रही है, वो सवारी सबसे आगे आगे हो गई, सबको पीछे छोड़ दिया। और मेरे जो कबीले की ख़वातीन थीं कहने लगी कि हलीमा हलीमा क्या ये वही सवारी है जिसमें तो मक्का आई थी, क्या वही सवारी है? हज़रत हलीमा फरमाने लगी, हाँ खुदा की कसम ये तो वही सवारी है। बाज़ रात ने फरमाया, हलीमा कहने लगी सवारी तो वही है लेकिन सवार बदल गया, अल्लाह ने हमें नया सवार दे दिया है। हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मेरे खामद ने मुझे कहा कि ये तो बड़ी बाबरकत मुबारक रूह महसूस हो रही है, आपने बड़ा बाबरकत बच्चा ले लिया है गोद। हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मैं भी यही महसूस करती हूँ। कबीले तशरीफ़ ले आए तो हज़रत हलीमा फरमाती हैं, अभी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियाँ चरानी शुरू नहीं की, सिर्फ़ और सिर्फ़ कबीले पहुँचे हैं। फरमाती हैं कि मेरे पास बकरियों का भी रेवड़ था, मेरी बकरियाँ चरने के लिए जाया करती थीं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद, और भी बेशुमार तफसीरात हैं, हम मुख्तसर कर रहे हैं कि तशरीफ़ आवरी के बाद कहत का ज़माना था। मैंने कल भी अर्ज़ किया कि अरबों के यहाँ कहत आते रहते थे, बहुत कहत आते थे क्योंकि बारिशें बहुत कम होती थी, पैदावार होती नहीं थी, मक्का मुकरमा के अंदर ज़मीन ऐसी थी और बारिशें भी ना होनी, और जब होती थी तो सैलाब आ जाता था जिस तरह हमारे कोहे सुलेमान में होता है, ये कैफियत होती थी। तो हज़रत हलीमा फरमाती हैं कि मेरी बकरियां जाती, अभी जब हम मक्का गए बच्चों को लेने के लिए, उससे पहले वही हालत थी बकरियों की भी, जो ऊँटनी की हालत थी, जो मेरी सवारी की हालत थी। लेकिन जब वापस आ गए तो बकरियाँ जब चर के आती लोगों की बकरियाँ, तो उसी कैफियत में जिस कैफियत में मेरी ऊँटनी थी पहले, जिस कैफियत में मेरी सवारी थी, लेकिन जब मेरी बकरियां आती हैं तो बिल्कुल शिकम सैर होती और दूध भी अच्छा खासा देती, दूध भी अच्छा खासा देती। इतना फ़र्क पड़ गया, इतनी कैफियत बदल गई कि हमारे बनुसाद के लोगों ने अपने चरवाहों से कहना शुरू कर दिया कि तुम भी बकरियाँ वहाँ चराया करो जहाँ हलीमा की बकरियाँ चरती। कहते हैं कि लोग चरवाहे उन्हीं चरागाहों में लेके जाते जिन चरागाहों में मेरी बकरियां चरा करती थीं, लेकिन इसके बावजूद वो खाली पेट आते, इसके बावजूद वो उसी कैफियत में आती, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पे इतना फ़ज़ल फरमाया कि हमारी बकरियां जो हैं वो शिकम सैर होकर आती। हज़रत हलीमा के हाँ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे, आपको दूध पिलाने का जो फरीज़ा था, जो ज़िम्मेदारी थी, हज़रत हलीमा अदा करती रहीं। हज़रत हलीमा ने आपके एक और चचेरे भाई हज़रत अबू सुफियान, ये अबू सुफियान हरब के बेटे नहीं हैं, हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद मोहतरम हैं, ये वो अबू सुफियान नहीं है, ये और अबू सुफियान है। आपने सुना होगा जब फ़तेह मक्का हुआ और उसके बाद फिर जो हुई कबीला बनू हवाज़न के साथ जंग हुई, उस जंग में इतना सख्त हमला हुआ, वो पहली जंग थी जिसमें सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हु की तादाद 10,000 के करीब थी, कुरान करीम ने उस जंग को ज़िक्र किया है। और कैफियत ये थी कि आज तो हम गालिब आके रहेंगे दुश्मनों पे, लेकिन कबीला बनू सकीफ़ वाले, ये बनू साद के करीब ही थे, ये जिस जगह जंग हुई, बनू हवाज़न वाले, बनू सकीफ़ वाले, इतना शिद्दत का हमला किया कि पाँव उखड़ गए और पीछे को हट गए हज़रत सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हु। आपने उस वाक़े में सुना होगा कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते जा रहे थे और फरमा रहे थे कि अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब अना नबीयुन ला कज़िब, आपने सुना होगा अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब अना नबीयुन ला कज़िब, मैं पीछे नहीं हटूँगा, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ, मैं नबी हूँ, मैं झूठा नहीं हूँ, आगे बढ़ते जा रहे थे। उस मौके पे एक साहिब थे जो पीछे नहीं हटे थे, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सवारी की लगाम थामे हुए थे और वो भी आपके साथ साथ आगे बढ़ते जा रहे थे, वो आपके ये चचेरे भाई हज़रत अबू सुफियान इब्न हारिस थे, चचा साहब गए थे। ये हारिस इब्न अब्दुल मुत्तलिब वैसे ही हैं जैसे अब्दुल्ला इब्न अब्दुल मुत्तलिब हैं, जैसे अबू तालिब इब्न अब्दुल मुत्तलिब हैं, उनके बेटे हज़रत अबू सुफियान थे और उस जंग में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साबी कदम रहे। ये चचेरे भाई भी थे और आपके रज़ाई भाई भी थे। हज़रत हलीमा सादिया ने जिस तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया था, इसी तरह से हज़रत अबू सुफियान को भी दूध पिलाया था। तो खैर, हज़रत हलीमा के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक़्त गुजरा और इस दौरान हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो भी बनू साद लाए गए।
हज़रत हलीमा ने तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया, हज़रत हमज़ा एक और ख़ातून के पास थे, वो हज़रत हमज़ा को दूध पिलाया करती थी। एक दिन वो ख़ातून हज़रत हलीमा के पास तशरीफ़ लाई और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उन्होंने दूध पिलाया। उन ख़ातून का तज़किरा नहीं मिलता, यानी उनका नाम का तज़किरा नहीं मिलता। इस निस्बत से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हमज़ा के रज़ाई भाई भी हुए। हज़रत हमज़ा चचा भी थे, जो ग़ज़वा उहद में शहीद हुए, जिसे जिन्हें उसने हबशी ने कत्ल किया था, शहीद किया था। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई हुए इस नस्बत से। और हज़रत सोबिया ने भी दूध पिलाया था हज़रत हमज़ा को। तो हज़रत हमज़ा चचा होने के साथ साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोहरे भाई भी थे, दोहरे रज़ाई भाई भी थे। तो ये थोड़े से ताल्लुक भी हमें मालूम होने चाहिए, यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अपने रिश्तेदारों के साथ। तो खैर, कबीला बनू साद में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन बाज़ रिवायात के मुताबिक 4 साल, बाज़ के मुताबिक 5 साल रहे। लेकिन 2 साल के जब हुए तो हज़रत हलीमा सादिया जो हैं वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले के, दस्तूर ये था कि जब बच्चा दूध छोड़ देता था तो फिर उसे वापस कर दिया जाता था। लेकिन हज़रत हलीमा का दिल नहीं कर रहा था वापस करने। सीरत की किताबों में वाज़ तौर पर लिखा है कि हज़रत हलीमा जब वक़्त आ गया तो उस वक़्त परेशान हुई कि अब मैं क्या करूँ। दस्तूर ये है कि बच्चा वापस जाएगा, लेकिन दिल ये कर रहा है कि बच्चा वापस ना जाए, क्योंकि आम काम नहीं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही, विलादत से पहले ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक बशारतें वो दुनिया के सामने कायनात में ज़ुहूर पज़ीर होना शुरू हो गई थी। तो खैर, हज़रत हलीमा मजबूरन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा लेके आई और आपकी वालिदा मोहतरमा सैयदा आमिना के सुपुर्द करना चाहा। उस वक़्त बाज़ किताबों में आता है कि वबा फैली हुई थी, बाज़ में आता है कि हज़रत हलीमा ने इजहार किया कि सिर्फ़ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत की वजह से, वो जो बरकात देखी थी उन बरकात को अपने घर में रखने की वजह से हज़रत हलीमा ने फरमाया सईदा आमिना से कि मैं बच्चे को ले तो आई हूँ, लेकिन मेरा दिल करता है कि मैं वापस ले जाऊँ, क्योंकि मक्का शहर की जो ये वबा है ये कहीं इनको बीमार ना कर दें। ये हुज़ूर पेश किया, और मैं समझता हूँ कि ये हुज़ूर उनकी मोहब्बत की वजह से था, उस ताल्लुक़ की वजह से था, उन 2 साल रफाकत की वजह से था कि जिस रफाकत को वो छोड़ना नहीं चाहती थी। सईदा आमिना ने फरमाया कि ठीक है, आप वापस ले जाए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक मरतबा तशरीफ़ लाए फिर वापस कर दिए गए, हज़रत हलीमा के इशरार पे वापस तशरीफ़ ले गए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर बकरियां चराने के लिए भी जाया करते थे। आपके भाई थे हज़रत अब्दुल्ला, आपके भाई थे हुज़ाफ़ा, हज़रत शीमा आपकी बहन थी। तो हुज़ूर नबी करीम, हज़रत शीमा जो हैं इन्होंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद भी खिलाया था। आप जानते हैं कि जब ताइफ़ की जंग हुई तो हज़रत शीमा जो हैं ये सिफारशी बन के आई थी कैदियों की। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी सिफारिश पे सारे कैदियों को छोड़ दिया था। हज़रत शीमा, ये शीमा जो थी ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपके बचपन में बकरियां चराने के लिए भी तशरीफ़ ले जाया करती थी और आपके साथ आपको गोद भी खिलाया करती थी। तो खैर, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियाँ चराने के लिए तशरीफ़ ले जाने लगे। एक दिन वाक़या ये पेश आया कि बकरियाँ चरा रहे हैं आप अपने भाइयों के साथ, तो क्या देखते हैं कि सही मुस्लिम में खुद ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवायत नकल की है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये रिवायत मौजूद है कि फरिश्ते आए, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिटाया, आपके सीने मुबारक को चाक किया, सीने मुबारक को चाक करने के बाद दिल निकाला, दिल से खून का एक लोथड़ा निकाला और कहा कि ये शैतान का हिस्सा है, उसे निकाल के फेंक दिया और आपके दिल मुबारक को आबे जमजम के साथ धोया और धो के दोबारा आपकी जगह पे नसब कर दिया, रख दिया। इसे शक के सदर कहते हैं, शक कहते हैं चाक करने को, सदर सीने को कहते हैं, सीने मुबारक चाक करने का वाक़या। बाज़ रिवायात के मुताबिक ये 3रे साल 4थे साल, अलग तिलाफ़ी रिवायात, उम्र मुबारक के 3रे या 4थे साल ये वाला वाक़या पेश आया। आपके भाइयों और बहनों ने जब देखा कि ये क्या हो गया, अब उनको तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और ये सारा वाक़या हुआ, ये क्या हो गया, तो
तो वो भागे भागे गए अपने घर में, सैयदा हलीमा से बताया, अर्ज़ किया कि कुतिला मोहम्मद, हमारे भाई मोहम्मद तो कत्ल कर दिए गए, ये खबर दी जाके। सैयदा हलीमा घबरा गई, जाहिर बात है कि बच्चे घबरा गए, उन्होंने तो देखा था आंखों से, डर गए। हज़रत हलीमा जो हैं वो भागे भागे आए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस जगह ये वाक्या पेश आया वहाँ तशरीफ़ लाए, देखा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ फरमा है, मौजूद हैं, लेकिन आपका रंग मुबारक जो है वो जर्द हो गया है। जाहिर बात है आसमान और ज़मीन का ताल्लुक था ना, तो ये कैफियत जो थी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो तारी हुई, वो उस कैफियत के असार आपके रुखे अनवर पे, आपके चेहरे मुबारक पे नज़र आ रहे थे। हज़रत हलीमा ने ये देख के तो खुशी का इजहार किया कि सही सालिम हैं, लेकिन आपकी घबराहट वाली कैफियत को देख के ख़ुद भी घबरा गई, फ़ौरन आपको मक्का मुकरमा ले गई और हज़रत आमिना के सपुर्द कर दिया। सरदार के बेटे थे ना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब सरदार थे, तो जाके सुपुर्द कर दिया हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और ये जो रफाकत थी सैयदा हलीमा के साथ, रज़ात का जो ताल्लुक था, ये इस जगह पे ख़त्म हुआ। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल, यानी इसके बाद 4वें साल जब वापस तशरीफ़ लाए, तो उमर मुबारक के 6ठे साल तक अपनी वालिदा मोहतरमा के साथ रहे, और वालिदा मोहतरमा ने तकरीबन 2 साल हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखभाल की। एक मरतबा सईदा आमिना को ख़्याल आया, मैंने अर्ज़ किया था शुरू में जब हज़रत अब्दुल्ला का तज़किरा हुआ, कि आप शाम से वापसी के रास्ते में मदीना मुनव्वरा के करीब आपका इंतकाल हो गया था आपके वालिद मोहतरम। तो सईदा आमिना को ख़्याल आया कि मुझे अपने शौहर की कब्र देखनी चाहिए। अपनी खादिमा जो हज़रत अब्दुल्ला की बांदी थी उम्मे ऐमन, उनको साथ लिया, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लिया, और अपने खुसर सैयदना अब्दुल मुत्तलिब को साथ लिया। ये सारे हजरात, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, हज़रत उम्मे ऐमन, सैयदा आमिना, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 4 हस्तियां मदीना मुनव्वरा को रवाना हुई। तकरीबन 500 मील का सफ़र तय किया खच्चर पे, या जो भी उस वक्त कैफियत थी। तो जब हज़रत अब्दुल्ला के रोज़े में पहुँचे, वहाँ कुछ देर क़याम किया, क्योंकि ससुराल था उनका, मेका था सईदा आमिना का मदीना मुनव्वरा, तो कुछ दिन वहाँ क़याम किया। वापसी हुई, तशरीफ़ ला रही थी, रस्ते में अबवा एक जगह आती है, मकाम अबवा, वहाँ सईदा आमिना का इंतकाल हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए, आपकी वालिदा मोहतरमा उस वक़्त जब आपकी मुबारक उम्र 6 साल थी, बस दुनिया से पर्दा फरमा गया, वहीं तदफीन हुई। उम्मे ऐमन के जनाब सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के सुपुर्द किया और राही अजल हुई इस दुनिया को। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस एतबार से देखें तो दोहरे यतीम हैं, वालिद मोहतरम भी नहीं है, वालिदा भी उस वक़्त जब बच्चे 6 साल की उम्र, तो कोई उम्र नहीं है वालिदा मोहतरमा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कैफियत में रख के हम आगे दुरूस में देखेंगे, अल्लाह ताला ने हौसला दिया यतीमों को, अल्लाह ने हौसला दिया उन लोगों को जो बेसहारा पैदा होते हैं, जो बेसहारा होते हैं, जो दुनिया वालों की नज़र में उनका सहारा अल्लाह की ज़ात होती है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं, बड़े बड़े सलातीन और फरमा रवा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मुखातब किया, उनको दावत दी, और उन खित्तों में इस्लाम पहुंचा जहां उस वक़्त की सुपर ताकतें थीं। तो खैर, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ। आप देखें, आलम यजिद का यतीमन फ़ावा, यतीम है ना दोहरे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे नवाजा कि आपने तमाम अम्बिया की इमामत की, अल्लाह ने अपने पास 7वें आसमान से भी ऊपर अर्श पे बुलाया, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़े तहाइफ दिए। तो खैर, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब आपको मक्का मुकरमा ले आए वापस। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान आपका बहुत ख्याल रखते थे, बड़ा मोहब्बत का, बड़ी उल्फत का, अपनाइत का ताल्लुक था, बहुत सी रिवायात हैं इसके बारे में। तो खुलासा उनका ये है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, बल्कि मैंने शायद अर्ज़ नहीं किया, जब विलादत हुई तो हज़रत सोबिया ने जाके ख़बर दी, सोबिया जो अबू लहब की बांदी थी, तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बहुत खुश हुए और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम रखा,
मोहम्मद नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दादा जान ने रखा, और अरबों के यहाँ ये नाम नहीं रखा जाता था, नाम बिल्कुल गैर मानूस था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम रखा, आपकी वालिदा मोहतरमा ने आपका नाम अहमद रखा था, मोहम्मद नाम आपके दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने रखा। तो खैर, जब इंतकाल हो गया वालिदा मोहतरमा का, अब्दुल मुत्तलिब ले आए मक्का मुकरमा में, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ख्याल रखते थे। और आता है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब चूँकि सरदार थे, जब बैतुल्ला में तशरीफ़ ले जाते आपके लिए बिछौना बिछाया जाता था, आपके लिए फ़र्श बिछाया जाता था, और उसमें जलफा अफरोज़ होते थे। जलालत बहुत ज़्यादा थी, वजाहत बहुत ज़्यादा थी, हम अबरहा के वाक़े में जिक्र कर चुके हैं। आपके जो बेटे थे वो आपके इर्द गिर्द हल्का बना के बैठा करते थे, किसी बेटे की जुर्रत नहीं होती थी कि उस फर्श में बैठें जो जनाबे अब्दुल मुत्तलिब के लिए बिछाया गया है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाते तो आप अपने दादा जान के पास चले जाते थे, फर्श में बैठ जाते थे, यानी वो जो बिछौना बिछाया हुआ है, वो जो चटाई बिछाई हुई है, वो जो मुसल्ला बिछाया हुआ है, उस पर जलवा अफरोज़ होते थे। जब आप जाते उस चटाई पर तो आपके जो चचा होते थे वो आप खींचते, कहते ये तो अब्दुल मुत्तलिब के लिए है, आपके दादा जान के लिए है, ये तो अब्बा जान के लिए है, आप इस पर नहीं बैठ सकते। तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब सबको मना कर फरमा देते थे, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बिठाया करते थे, आपकी कमर मुबारक को सहलाया करते थे, और फरमाया करते थे मेरे इस बेटे की तो शान निराली होगी। जनाब अब्दुल मुत्तलिब बहुत प्यार किया करते थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल 2 माह 10 दिन के थे जब जनाब अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। तेहरे, जिसे आप ये कह लीजिए कि 3 तरह से यतीम, जो परवरिश में लिया वालिदा मोहतरमा ने इंतकाल हो गया, आपके दादा जान ने परवरिश में लिया उनका भी इंतकाल हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतकाल के वक़्त जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे अबू तालिब के सुपुर्द किया। जनाब अबू तालिब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदे मोहतरम जनाब अब्दुल्ला के सगे भाई थे, सगे भाई, कई शादियाँ करते थे, अरबों के यहाँ दस्तूर था, सरदारान की कई शादियाँ होती थी। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदे मोहतरम अब्दुल्ला की वालिदा भी वही थी जो आपके चचा अबू तालिब की वालिदा थी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाब अबू तालिब के सुपुर्द किया, राही अजल हुए, जनाब अबू तालिब ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की, आपकी देखभाल की 40 साल तक, और आपकी देखभाल का परवरिश का हक अदा किया, और बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिसने भी गोद में लिया, जिसने भी अपनी परवरिश में लिया, वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे फिदा हो गया। आपकी परवरिश इतनी मोहब्बत अपनाइत से की कि दिल करता है कि इन्हीं के तज़किरे करता चला जाए इंसान। जनाब अबू तालिब में अर्ज़ कर रहा था कि कहत बहुत ज़्यादा पड़ता था अरबों के यहाँ, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब अबू तालिब की कफालत में थे, उस वक़्त भी कहत पड़ा, खुश्क साली आ गई, और बिल्कुल चारा चरागाहें ये ख़त्म हो गई, पानी चश्मे खुश्क हो गए, लोग इकट्ठे होके आए जनाब अबू तालिब के पास कि दुआ करें, कोई सूरत बनाएं कि ये खुश्क साली और कहत ख़त्म हो। जनाब अबू तालिब घर से निकले, एक बच्चे का हाथ थामा, और बच्चे भी साथ थे, हाथ एक का थामा हुआ था, लाए और काबतुल्ला ने काबा की दीवार के साथ उस बच्चे को खड़ा कर दिया, पुश्त काबतुल्ला की दीवार के साथ लगा दी, और अल्लाह से दुआ की। कहते हैं कि कोई आसमान पे बिल्कुल आसार नहीं थे बारिश के, बादल आए और यकायक बारिश होने लगी, इतनी बारिश होने लगी कि हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा हो गया। उसके बाद जनाब अबू तालिब जो हैं वो लोगों की तरफ मुतवज्जे हुए, और वो जुमला कहा, वो शेर कहा, जिसकी वजह से जनाब अबू तालिब को सबसे पहले नातगो शायर होने का एजाज़ और शर्फ़ हासिल है। फरमाया व अबयदु युस्तस्कल गमामु बिवजहिही समालुल यतामा व इस्मतुल अरामिली। ये है खूबसूरत चेहरा, ये बारिशें जो हो रही है ना, ये खूबसूरत प्यारा हसीन वजीह चेहरा है जिनका वसीला देखे अल्लाह से बारिशों के बादलों के बरसने की दुआ की जाती है। समारुल यतामा, आप तो यतीमों के ठिकाने हैं, वह इस्मतुल लिल अरामिली, और जो बेवा ख़वातीन हैं उनके मुहाफिज हैं। ये
जनाब अबू तालिब ने इसी शेर की वजह से कहा जाता है कि ये सबसे पहले नात गो शायर हैं जनाब अबू तालिब की कफालत में रहे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसके साथ जब 12 साल की उम्र हुई आपकी, आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल हैं, आज हम इंशाअल्लाह बेइज़्ज़त मुबारक तक लेके जाएंगे इसे। जब 12 साल उम्र हुई, 8 साल की थे के थे जब कफालत में आए, 12 साल के हुए तो जनाब अबू तालिब आपको अपने साथ शाम की तरफ तिजारती काफ़िले में ले चले कि अपने बेटे को, अरबों के यहाँ तिजारत ही, आप ये कह लीजिए मक्का वालों के यहाँ ख़ास तौर पे तिजारत ही उनके उनके ज़राए आमदन थे, उनका ज़रिया रोज़गार था, ज़रिया माश था। तो जनाब अबू तालिब आपको लिए शाम की तरफ रवाना हुए। शाम हम देख चुके हैं जज़ीरा अरब के बिल्कुल ऊपर की जाने में, उस तरफ जाने लगे, मदीना मुनव्वरा को क्रॉस करके आगे जाना था। बसरा के मकाम पे जब पहुँचे, बुसरा भी कहा जाता है उसे, उस मकाम पे जब पहुँचे तो एक राहिब वो आपके काफ़िले में आया। बाज़ रिवायात में आता है कि उसने दावत की बुलाया, बाज़ में आता है कि वो ख़ुद चल के आया और उसने सारे काफ़िले वालों को, सारे जितने भी लोग थे उस काफ़िले में, सबका इकराम किया। और उस राहिब के बारे में आता है कि ईसाई था, उसके बारे में आता है कि वो कभी भी अपनी इबादत गाह से बाहर नहीं निकला था। इस मौके पे वो ख़ुद आया और आके उस काफ़िले का एज़ाज़ और इकराम किया और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा, आपसे मुलाकात हुई, देखा, मुलाकात की, जनाब अबू तालिब को कहा कि ये बड़ी शान वाला बच्चा है, इसे अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन बनाएंगे, इसे अल्लाह नबुव्वत और रिसालत से सरफराज करेंगे। जनाब अबू तालिब ने कहा कि आप ये बात कैसे कह सकते हैं? उन्होंने फरमाया कि मैंने देखा जब आपने ये घाटी जो है इससे आप उतरे तो कोई दरख्त ऐसा नहीं था, कोई टीला ऐसा नहीं था, कोई चीज़ ऐसी नहीं थी जो आपके एज़ाज़ और इकराम में झुकी ना हो, और ये जो झुकाव है ये सिर्फ़ अंबिया के लिए होता है और किसी के लिए नहीं होता। और एक हस्ती, हमारी किताबें बताती हैं, एक हस्ती वो तशरीफ़ लाएंगी, अल्लाह ताला उन्हें नबुव्वत से सरफराज करेंगे और ख़त्म नबुव्वत से भी सरफराज करेंगे, और वो हस्ती आ चुकी हैं, अल्लाह ताला इन्हें नबुव्वत से सरफराज करेंगे। मेरा मशवरा ये है कि आप इन्हें शाम लेके ना जाएं, शाम में यहूद हैं और वो भी इन अलामात को पहचानते हैं, वो आपके दुश्मन होंगे, मुझे ख़दशा है कि कहीं आपको नुकसान ना पहुंचाएं, इसलिए आप शाम ना लेके जाएं। जनाब अबू तालिब ने अपने चंद ग़ुलामों के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का मुकर्रमा भेज दिया। ये बुहैरा था जिसे जर्जीस कहा जाता है, राहिब, उनसे मुलाकात हुई। तो खैर, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पहला तिजारती सफ़र था जो मुकम्मल नहीं हुआ, रास्ते से वापस हो गए। 25 साल जब आपकी उम्र हुई तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी आज़ादाना तिजारत शुरू कर दी, आज़ादाना तिजारत। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारती काफ़िलों के साथ तशरीफ़ ले जाया करते थे, शाम भी, यमन भी, ओमान भी, हमने बात की पहले। तो आप तिजारती काफ़िलों के साथ तशरीफ़ ले जाने लगे। मक्का मुकर्रमा की एक बड़ी आप ये कह लीजिए कि साहिब सरवत खातून थी, जो जिनको अल्लाह ताला ने वजाहत भी बहुत ज़्यादा अता कर रखी थी, शरफ भी बहुत ज़्यादा अता कर रखा था और मालो दौलत भी बहुत ज़्यादा अता कर रखा था। अरबों के यहाँ दस्तूर ये था कि सबका अक्सर व बेशतर मक्का के रहने वाले तिजारत किया करते थे, तो ये खातून जो थी ये भी तिजारती खातून तिजारत किया करती थी, और तिजारत का तरीका ये होता था कि मुजारबत करते थे, रकम एक ही होती और दूसरा मेहनत करता, और जो मुनाफा होता था उसको तनासुब के एतबार से तकसीम किया करते थे। तो इन खातून में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब फ़ज़ाइल को सुना, आप 25 साल की उम्र तक सादिक और अमीन के लकब से मारूफ हो चुके थे, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और अमानत को सुना चाहता था, तो पैगाम भेजा कि मैं आपके ज़रिए से तिजारत करना चाहती हूँ। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन खातून का सामान लेके शाम रवाना हुए और उन्होंने अपना एक ग़ुलाम भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रवाना किया। जब वापस तशरीफ़ लाए तो पहले से बहुत ज़्यादा मुनाफा हुआ और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ कमालात जो उस खादिम ने देखे, जो उस ग़ुलाम ने देखे, उसने आके अपनी मालिका से बयान किए कि ये तो ऐसे हैं, ये ऐसे हैं, ये इतने बाकरदार हैं, बाखलाक हैं, सदाकत और अमानत के पैकर हैं और इतना ज़्यादा हमें नफ़ा हुआ है।
हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा वो खातून थी और ग़ुलाम मैसरा था जिसके ज़रिए से ये सारी मालूमात आपको हासिल हुई, बहुत मुतासिर हुई। रिवायात में आता है कि हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा के शोहर का इंतकाल हो गया था और मक्का के बड़े सरदारान ने कोशिश की थी कि इन ये खातून हमसे शादी कर लें, आपको पैगाम भेजे गए थे, लेकिन हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने शादी नहीं की। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कमालात सामने आए, ख़ुद पैगाम भेजा अपनी खादिमा के ज़रिए से, नफीसा उसका नाम था, नफीसा नाम था, उसके ज़रिए से पैगाम भेजा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाओं से मुशावरत के बाद हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा से निकाह की हामी भर ली, निकाह हो गया। ये पहला निकाह है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब आपकी मुबारक उम्र 25 साल थी और हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र जो है उस वक़्त 40 साल थी। जब तक हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा हयात रहीं, आपने दूसरी शादी नहीं की और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद हज़रत इब्राहीम से हट के, हज़रत इब्राहीम के अलावा आपके जो बेटे थे उनके अलावा बकिया सारी बेटियां 5 और 2 बेटे, ये हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा के बतन से थे। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा की बहुत सिफात बयान फरमाया करते थे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बड़े एहसानात थे। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा, आपकी ये कह लीजिए कि आपके साथ खड़ा होना और जो एक गोया के औसाफ़ हो सकते हैं, खुसूसियात हो सकती हैं, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहारा बनने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत हो सकती है हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने किया, और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बड़ा खूबसूरती से आपका तज़किरा फरमाया करते थे। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा से जब आपका निकाह हो गया तो मैंने औलाद का भी तज़किरा किया, एक वाक्या पेश आया जिसने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़किरे को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया जज़ीरे अरब में, मक्का मुकर्रमा उससे बाहर। वो क्या था? वो काबतुल्लाह की तामीर थी। खाना काबा की तामीर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले 2 मरतबा हुई। एक मरतबा जब आपकी मुबारक उम्र तकरीबन 12 से 15 साल के दरमियान थी, और दूसरी मरतबा जब आप 35 साल के थे। हम ये जो वाक़या अभी जिक्र कर रहे हैं ये दूसरी तामीर का है। मैंने अर्ज़ किया कि या तो काहत साली रहती थी जज़ीरा अरब में, या बारिशें होती थी और इतनी बारिशें होती थी कि सैलाब की कैफियत बन जाती थी। मक्का मुकर्रमा के इधर उधर पहाड़ हैं मुज़ाफ़ात में, तो एक सैलाब की कैफियत बन जाती थी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक उम्र जब 35 साल थी उस वक़्त भी यही हुआ, बैतुल्लाह की इमारत पोशीदा हो चुकी थी और सैलाब आया, उसकी वजह से वो और भी आप ये कह लीजिए कि शिकस्त और रेख का शिकार हो गई। तय किया मक्का वालों ने कि हम इस घर को दोबारा तामीर करेंगे, मशवरा किया और खाना काबे की तामीर पे सबका इत्तेफ़ाक़ हुआ। साथ में इस बात पर भी इत्तेफाक़ हुआ कि हर कबीला एक हिस्से को तामीर करेगा, हिस्से तकसीम कर लिए, और ये जो तामीर है इसमें सिर्फ हलाल रकम इस्तेमाल होगी, हलाल पैसा इस्तेमाल होगा, सूद का, इसी तरह से जुल्म और जबर के ज़रिए से हासिल किया हुआ, इसी तरह से सट्टे के ज़रिए से हासिल किया हुआ जितनी भी हराम कमाई, उनको वो भी हराम समझते थे अरबों के। यहाँ हम तज़किरा करेंगे इंशाल्लाह मौका मिला कि जिस तरह वो लड़ाई झगड़ा और बहुत सी मनफी उनके अंदर चीज़ें थी, उनके यहाँ अच्छे औसाफ भी थे, सच बोलते थे हमेशा। आपने अबू सुफियान का तज़किरा पढ़ा जब हिरकल के सामने था, हम तज़किरा कर चुके हैं। सरदार होने के बावजूद, सबसे बड़े मुखालिफ होने के बावजूद हिरकल के सामने खड़े हो गए, बोला सच ये, कहा कि हम लोग सबसे आली नसब हैं, हमसे वादे के सच्चे और पक्के हैं। तो अरबों के यहाँ बहुत से अच्छे औसाफ भी थे। तो खैर ये उन्होंने इत्तेफाक़ किया कि तामीर हमने करनी है, हलाल पैसे से तामीर शुरू हुई। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तामीर में हिस्सा लिया, आपने पहली तामीर में भी हिस्सा लिया अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर लाते थे पहाड़ों से ताकि उस खाना काबा की तामीर में, तो खाना काबा इतनी मुबारक बाबरकत जगह है कि तमाम के तमाम अम्बी इकराम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ रहा उस घर के साथ, और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तामीर में हिस्सा लिया अपनी मुबारक ज़िंदगी में। नबूवत से पहले 2 मरतबा कम अज़ कम तामीर शुरू हुई, तो हर कबीला अपने अपने हिस्से को तामीर कर रहा है। तो जब एक हद तक दीवारों को उठा चुके और हजरे असवद उसको अपनी जगह पर रखने का मौका आया, तो हजरे असवद ज़ाहिर बात है कि मिल्लत इब्राहिमी पे अरबों के यहाँ बहुत से लोग थे, वो इस घर की फजीलत को भी जानते थे,
زمزم کی فضیلت کو بھی جانتے تھے اور حجر اسود کی فضیلت کو بھی جانتے تھے. اب قبیلے جو ہیں وہ مختلف ہیں, حصے تعمیر کر رہے ہیں. حجر اسود ایک قبیلے کے حصے میں آ گیا. وہ کہتا ہے کہ میں اس کو اپنی جگہ پہ رکھتا ہوں, لیکن دوسرے قبائل نے کہا کہ یہ تو ایک اضافی فضیلت ہے, اور ان کے ہاں فخر تو بہت زیادہ تھا کہ اگر انہوں نے نصب کر دیا تو یہ تو ہم پہ بہت فخر کریں گے کہ ہم نے نصب کیا تھا, تعمیر تو سب نے برابر کی ہے. تو دیگر قبائل کو اعتراض ہوا اور اس بات پہ سارے اڑ گئے کہ ہر کوئی کہنے لگا کہ حجر اسود تو میں نے رکھنا ہے, یہ اپنی جگہ پہ میں رکھوں گا تاکہ یہ فضیلت مجھے حاصل ہو. قریب تھا کہ لڑائی ہو جاتی, تلواریں نکل آتی, خون خرابہ ہو جاتا. ایک صاحب امیہ نامی, انہوں نے مشورہ دیا کہ لڑائی جھگڑا نہ کریں, ایسے کر لیتے ہیں, ایک بات پہ اتفاق کر لیتے ہیں کہ ابھی, بعض روایات میں آتا ہے کہ ابھی, بعض میں آتا ہے کہ کل کو, کل صبح. ابھی کی روایات بھی ہیں کہ اب جو شخصیت حدود میں, بیت اللہ کی حد میں داخل ہوں گی, ہم ان کو حکم بنائیں گے اور جو وہ فیصلہ کر دیں گے ہم سارے اس پہ آمین کہیں گے. اور سب نے کہا نعم الرائے, یہ تو بڑی اچھی رائے ہے, ٹھیک ہے جی, سارے ہم راضی ہو گئے. اتفاق یہ ہوا کہ جناب نبی, زیادہ قرین قیاس یہ ہے کہ اسی وقت طے ہوا کہ ابھی جو آ جائے. تو اتفاق یہ ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کی حدود میں داخل ہوئے, اور جب آپ کو دیکھا تو سب نے بلند آواز کہا کہ ھذا الصادق الامین, یہ تو صادق ہے, یہ امین ہے, ہم سارے ان کے حکم بننے میں راضی ہیں. ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی اور شخصیت آتی, ان کا بھی تعلق کسی نہ کسی قبیلے سے ہونا تھا, تو اعتراض ہوتا, لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوا, سارے خوش ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم بنایا. آپ نے بڑا خوبصورت فیصلہ فرمایا, آپ نے فرمایا کہ حجر اسود کہاں ہے, اس کو لایا جائے. حجر اسود لایا گیا, آپ نے ایک چادر منگوائی اور فرمایا کہ ہر قبیلے کا سردار اس چادر کے ایک حصے کو تھام لے. سب نے چادر کو تھام لیا, کافی سارے لوگ بھی پکڑ سکتے ہیں کہ چادر کو کونوں سے, درمیان سے, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے حجر اسود کو چادر کے درمیان میں رکھا اور فرمایا کہ اب سارے اس کو, اب اس کے مقام تک لے کے آؤ. سب کو موقع دے دیا, سارے لے کے آپ, گویا کہ سب نے ہی نصب کیا, سارے وہاں لے کے. آپ نے فرمایا کہ اس کو اونچا کرو, اٹھاؤ, اپنی جگہ تک اٹھاؤ. سارے سرداران نے اس چادر کو بلند کیا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے حجر اسود کو اٹھایا اور اس کی جگہ پہ رکھ دیا. یہ گویا کہ لڑائی کا دروازہ بند کر دیا, یہ جو سینکڑوں لوگوں کا خون خرابہ ہونا تھا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آگے بند باندھ دیا. اس فیصلے کا چرچا ہوا, تذکرہ ہوا, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہرت, آپ کی صداقت اور امانت, اور اسی طرح سے آپ کے مبارک اوصاف جو ہیں وہ عربوں کے ہاں زبان زدِ عام ہو گئے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے ہی ایک, آپ یہ کہہ لیجئے کہ سوشل ورکر کے طور پہ, دوسروں کے خیرخواہ کے طور پہ, دوسروں کا احساس رکھنے والی ہستی کے طور پہ ہر انسان کے سامنے آ چکے تھے. جب نبوت ملی, ابو جہل بھی آپ کی تکذیب نہیں کرتا تھا. ابو جہل کا یہ قول منقول ہے, ابو جہل کہتا تھا کہ محمد ہم آپ کو جھوٹا نہیں کہتے, لیکن جو چیز آپ لے کے ہیں, جو پیغام لے کے ہیں, ہم اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. کیوں؟ عصبیت تھی, وہ جو ایک شرف ہے, وہ جو ایک سرداری ہے, اس کے جانے کا خوف تھا. تو خیر, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی یہاں تک پہنچی ہے, اس کا خلاصہ کیا ہے؟ ہم نے اب تک جو گفتگو کی, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عربوں کے ہاں سب سے معزز, سب سے شریف اور سب سے بلند مرتبہ خانوادے میں پیدا ہوئے. آپ کا خاندان سب سے عظمت اور شرافت والا خاندان تھا, مالدار کم تھے, یہ بات یاد رکھیں. جناب عبد المطلب بھی بہت زیادہ مالدار نہیں تھے, جناب ابو طالب بھی بہت زیادہ مالدار نہیں تھے, جناب ہاشم بھی بہت زیادہ مالدار نہیں تھے, لیکن عربوں کے سب سے بڑے سخی یہ تھے. ہاشم چورا کر کے روٹی کھلانے والا, شرید کھلانے والا. حضرت عبد المطلب, جناب عبد المطلب فیاض, سب سے بڑے سخی.
तो इसमें लिखा है बाज़ रात ने कि आपके खानवादे में मालदारी तो कम थी लेकिन सखावत बहुत ज़्यादा थी, और सखावत इसलिए ज़्यादा थी कि सखावत के लिए माल नहीं दिल चाहिए, दिल बहुत बड़े थे। इस खानवादे को अल्लाह ताला ने इस शरफ से बहुत ज़्यादा नवाज रखा था। तो खैर, आप सबसे आली नसब ख़ानदान में पैदा हुए, आपकी परवरिश यतीमी की हालत में हुई। मैंने अर्ज़ किया वालिदे मोहतरम, आपके वालिदे मोहतरम पहले ही दुनिया से पर्दा फरमा चुके थे। वालिदे मोहतरमा 6 साल की उम्र में, आपके दादा जान 8 साल की उम्र में। तो आपकी जो परवरिश है वो यतीमी की हालत में हुई है। आपकी ज़िंदगी के इब्तदाई जो चंद साल हैं, 4-5 साल, वो कबीला बनू साद में गुजरे हैं। कबीला बनू साद अगर मैं आपको दिखा सकूं तो देख रहे हैं आप हज़रात, इसको मैं थोड़ा सा अगर जूम कर सकूं, साद यहाँ लिखा तो नहीं हुआ, ये सकीफ लिखा हुआ है ना। अच्छा, ये कुरैश देखें, ये मक्का इधर लिखा हुआ है, मक्का और ताइफ। ये सकीफ और ताइफ इस जगह पे कबीला बनू साद था, मक्का मुकरमा के करीब था, वो ज़्यादा दूर नहीं था। आप देख रहे हैं नक्शा, ये जहन में है ना, ये वाला नक्शा, ये जज़ीरा अरब है, ये वाला नक्शा भूल तो नहीं गए हैं, पक्की बात है ना। फिर आपको एक और नक्शा दिखा दूँ, दूसरे वाला नक्शा पता नहीं मैंने ओपन किया नहीं, मैं आपको एक नक्शा दिखा दूं। ये जो नक्शा है इसको आप हमेशा जहन में रखें, ये दुनिया का, पूरी दुनिया का नक्शा है वाला, देख रहे हैं ना। ये जानिब जो है ये मशरिक है, ये मगरिब है, ये शिमाल है, और ये जुनूब है, ये वाला, ठीक है। और बर्रियाज़मों को अगर आप कहें तो ये वाला जो है ना, ये जहाँ जहाँ तक इधर इधर कर लें, इधर से यहाँ, ये इधर, ये एशिया है। मैं दोबारा एशिया में, ये यहाँ, ये रूस है ना बड़ा सारा, इसके साथ इधर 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 आते हैं ये सारा, ये नीचे ऑस्ट्रेलिया है, ये सारा एशिया है, बर्रियाज़म एशिया, ठीक है। ये यूरोप है, छोटा सा, छोटा मतलब यहाँ छोटा सा नज़र आ रहा है। ये जो है ना, ये यूरोप है। अच्छा, ये अफ्रीका है, ये वाला, ये यहाँ से आप देख रहे हैं, ये नीचे के नीचे को जा रहा है, ये सारा, ये रेड सी है, ये वाला जहाँ पे अभी लेज़र है, ये अफ्रीका है, 3 बर्रियाज़म हो गए। अच्छा, ये अमेरिका है, ये वाला सारा शुमाली और जुनूबी, ये ऊपर वाला शुमाली है और नीचे वाला जुनूबी, क्योंकि नीचे की जानब जुनूब है ना, ऊपर हमने कहा शिमाल है, तो ये शुमाली अमेरिका है और ये जुनूबी अमेरिका है। कितने हो गए? 4 हो गए बर्रियाज़म। 5वां बर्रियाज़म ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया, ठीक हो गया। पीछे कितने रह गए? 2 रह गए, कुल 7 बर्रियाज़म है ना जी। ये शुमाली अंटार्कटिका है और ये जुनूबी, ये बर्फ़ है सारी, जुनूबी अंटार्कटिक है, ठीक है। जज़ीरा नुमा अरब जो है वो किस बर्रियाज़म में है? अफ्रीका में है, अमेरिका में है, यूरोप में है, एशिया में है, या ऑस्ट्रेलिया में है? हाँ जी, किस बर्रियाज़म में? हाँ जी, एशिया में है। जज़ीरा नुमा अरब जो है वो किस जगह पर है जी? एशिया में है। और एशिया में अर्ज़ किया कि ये उसकी एशिया, सबसे बड़ा बर्रियाज़म एशिया है, ये इंडोनेशिया, मलेशिया वगैरह हैं, ये सारा, ठीक है। ये है जज़ीरा नुमा अरब, क्लियर। इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, हो गया ना, अरबिया लिखा हुआ आ रहा है, क्लियर हो गया। ये वाला, ये जज़ीरा नुमा अरब है, ये वाला, जब जज़ीरा नुमा अरब बोलते हैं तो उसे ये वाली पट्टी मुराद थी, बस ये वाला हिस्सा, जो 7 ममालिक हैं आज, सऊदी अरब, यमन, ओमान, कुवैत, बहरैन, मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत, कतर। क्लियर है बात? क्या चल रही थी बात? चल रही थी बनू साद की। अच्छा, मैं वो आपको दूसरा नक्शा दिखा रहा हूँ, वो ये है। अब देखें, अभी आपको पता चलेगा कि ये किस जगह पे है, पूरा नक्शा आपने देख लिया। तो ये एशिया में है, और एशिया में ये जज़ीरा नुमा अरब है। इसके आप देखें हुदूद, अगर आप देखें
ऊपर तो शाम है इस जगह पे, इस जगह पे जो काट दिया गया है, और नीचे जो है ये सारे का सारा जजीरनुमा अरब है। इसमें और कोई मुल्क नहीं आपको नज़र आएगा, इसमें आपको यमन, ओमान बकायदा मुल्क के तौर पे, यमन था अब रहा, यमन का ही सरबरा था, ओमान भी था, अभी भी लिखा हुआ आ रहा है, देखिए आ रहा है ना जी, ओमान भी था लेकिन ये अलग मुल्क नहीं था। इसी तरह से ये कुवैत, बहरैन, कतर वगैरह ये ममालिक, ये सारा जजीरनुमा अरब था ये सारे का। और ये खलीज फारिस है, अरब जजीरनुमा अरब वाले इसे खलीज अरबी कहते हैं, खलीज अरब, और ऊपर चूँकि ईरान है तो वो इसे खलीज फारिस कहता है। इसमें इनकी लड़ाई चलती रहती है कि इसको क्या कहना है, लेकिन जब अरबी नक्शे छपते हैं तो उसमें खलीज अरबी लिखा होता है, और जब इंग्लिश वाले छपते हैं तो उसमें खलीज फारिस लिखा होता है। ये खलीज ओमान है, ये सारा बाहर अरब है, वो इसे बाहर हिंद भी कहते हैं, लेकिन जजीरनुमा अरब के साथ जो पानी लगता है उसे बाहर बहर अरब भी कह देते हैं। और ये रेड सी है, मैंने अर्ज़ किया था, बाहर कुलजुम है, ये वो समंदर है जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आसा मारने से 12 रस्ते बन गए थे, और मूसा ने इस जगह पे हुआ था, इसे ये इससे ऊपर सहराए सीना है, इसे ऊपर सहराए सीना है। तो खैर, कबीला सकीफ और कबीला हवाजिन इनके बीच में बनु साद वाले थे, कबीला बनु साद था। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु साद के अंदर 4 से 5 साल तक रहे हैं, और हज़रत हलीमा आपकी रज़ाई वालिदा मोहतरमा हैं, बचपन ही से पेशानी नबुव्वत पर ज़का और समझदारी नुमाया थी, अक्लमंदी और इसालत राय में भी आपका सानी कोई नहीं था। आपने आपकी राय देखी जो हजरे अस्वद की तनसीब के वक्त हमें नज़र आती है, ये गोया कि उस वक़्त के बड़े बड़े सरदारान भी ऐसा शायद फ़ैसला ना कर सकते जो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। आपकी इब्तदाई ज़िंदगी और बचपन उस वक़्त के आम लोगों की तरह ही गुजरा, हत्ता कि आपने चंद, ये कुछ चीज़ें रह जाती हैं हमें तवज्जो नहीं जाती, आपने बकरियाँ भी चराई हैं, बनु साद में जा कर भी चराई हैं, और मक्का मुकरमा के अंदर भी चराई हैं, और उस बकरियाँ चराने पर उजरत भी ली है। इसे हम दुरूस सबक दुरूस हम पढ़ेंगे कि जो दाई है, आपने तिजारत भी की है, जो दाई है, दीन से वाबस्ता अफराद हैं, दीन से वाबस्ता शख्सियात हैं, उनके ज़राए रोज़गार अपने होने चाहिए, और छोटे से छोटे काम को भी हकीर नहीं समझना चाहिए। जो ठेला, अगर हमने रिज़्क़े हलाल के लिए बाहर इधर ठेला लगा लिया है, अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में वो काम लिखा है, मैं वो जानता हूँ, मैं रिज़्क़े हलाल कमा सकता हूँ, तो ठेला लगाना भी बुरा नहीं है, मायूब नहीं है। मैं पेट्रोल पंप पे खड़े होकर गाड़ियों पेट्रोल डाल रहा हूँ, मायूब नहीं है। अगर मैं दाई भी हूँ, मस्जिद में इमाम और ख़तीब भी हूँ, साथ में मैं गाड़ी और पेट्रोल पंप पे खड़े होकर, मुझे मेरे पास फुर्सत है, मैं मेहनत कर सकता हूँ, तो हमारे नमाजी हमें मायूब समझने लग जाए, बोल साहब क्या कर शुरू कर दिया, अभी कोई मायूब नहीं, जब मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियाँ चरा सकते हैं, तिजारत के लिए शाम, यमन और ओमान तशरीफ़ ले जा सकते हैं, तो मैं ठेला क्यों नहीं लगा सकता, मैं तिजारत क्यों नहीं कर सकता। तो खैर, आगे आ रहे हैं दुरूस इबर। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक ज़िंदगी जो है, आपने बकरियाँ भी चराई हैं और उस पर उजरत भी ली है, मुशरिकीन की चराई है, मुशरिकीन मक्का की, उनकी बकरियाँ आपने चराई। ज़िंदगी तो उस वक्त के आम लोगों की तरह ही थी, लेकिन आपने कभी भी अपने हम उम्रों के साथ लहोलाब में शिरकत नहीं की। दो वाक़े पेश आए, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बयान फरमाए कि अपने एक दोस्त के साथ आप बकरियाँ चराया करते थे, मक्का मुकरमा से बाहर वादी में ले जाते थे और चरागाह में चराया करते थे। दो मरतबा पूरी ज़िंदगी में नबुव्वत मिलने से पहले ख्याल आया कि मुझे भी वो जो मक्का मुकरमा में मुख्तलिफ़ बाज़ारों के अंदर महफ़िलें लगती हैं, नौजवानों की शेर व शायरी होती है, मुझे भी उनमें शिरकत करनी चाहिए। अपने दोस्त के सुपुर्द अपना रेवड़ किया और फरमाया कि मैं आज रात मक्का मुकरमा में गुजारूंगा, सुबह वापस आ जाऊंगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकले, तशरीफ़ लाए, मक्का में दाखिल हुए, तो आपने बाजा बजने की आवाज़ सुनी, पूछा क्या है, बताया गया कि फ़लाँ की फ़लाँ से शादी हो रही है। आपने ये बात सुनी, तशरीफ़ ले जा रहे थे आगे, मजलिस में शिरकत करनी थी, अल्लाह ताला ने उसी जगह नींद तारी कर दी, अभी तशरीफ़ नहीं ले गए मक्का के अंदर, तशरीफ़ नहीं ले गए, उसी जगह नींद तारी कर गई, कर दी। सारी रात आपने आराम फरमाया, सुबह सूरज की शुआओं से बेदार हुए और वापस अपने दोस्त के पास तशरीफ़ ले गए और पूछा क्या कैसी गुजरी, तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात सुनाई जो आपके साथ रात वाक़ पेश।
दूसरी मर्तबा भी यही वाक़या हुआ। दूसरी मर्तबा भी जब आप तशरीफ़ ले गए अपने दोस्त से इजाज़त लेके, तो दूसरी मर्तबा भी अल्लाह ताला ने नींद तारी कर दी, और फिर कभी भी अपने हम उम्रों की तरह लहो लाम में जो बेजा और बेमकसद किस्म की मजालिस होती हैं उनमें शिरकत करने का ख्याल भी नहीं आया। दो मरतबा ख्याल आया, अल्लाह ने शिरकत नहीं करने दी आपके रस्ते में। ऐसी इसीलिए कहते हैं कि गुनाह के मौके का ना मिलना ये भी अल्लाह का एहसान होता है, गुनाह की सूरतों का पता ना होना ये भी अल्लाह का एहसान होता है, गुनाह होना उससे तौबा तायब हो जाना ये अल्लाह का बड़ा फजल है, लेकिन किसी को पता ही नहीं है कि गुनाह की ये शक्ल भी दुनिया में मौजूद है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान होता है। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये दो वाक़यात पेश आए। आप अपनी जवां उम्री में ही सादिक और अमीन, दुरुस्त मुआमलगी, वफाए अहद और पाकीज़ा ज़िंदगी के हवाले से मारूफ हो चुके थे। आपका जो निकाह हुआ आपके मुतालबे पे नहीं हुआ, आपको पेशकश आई थी सैयदा खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा, ऐसी खातून साहिब सरवत भी थी, शरफ भी था, एजाज़ भी था और ख़ानदान की आली नस्बी भी थी, इसके बावजूद आपको पैगाम भेजा, मतलब ये था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो औसाफ़ मौजूद हैं जो आपके हम उम्रों में उस खित्ते के अंदर मौजूद नहीं हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ़ थे। नबुव्वत से पहले भी तरतीब 12-25 साल की उम्र में आपने दो मरतबा शाम और बुसरा का सफ़र किया। नबुव्वत से कुछ अरसा कबल अल्लाह ने आपके दिल में खलवत गोशा नशीनी की महब्बत डाल दी थी। आपके दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब भी हिरा तशरीफ ले जाया करते थे। रिवायात में आता है कि जनाब अब्दुल मुत्तलिब भी मुवाहिद थे, गारे हिरा में जाके वो भी इबादत किया करते थे। तहन्नुस जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कैफियत आती है, और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब 40 साल से करीब पहुँचे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खलवत आपके दिल में डाल दी और गार हिरा तशरीफ़ ले जाया करते थे। अल्लाह ताला की कुदरत में, मज़ाहिर फितरत में, बारी ताला की पैदा की हुई कायनात के अंदर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फिक्र फरमाया करते थे। नबुव्वत से पहले के आपके औसाफ़ इस चार्ट में हैं, इन्हें आप देखिए, यानी आप देखेंगे अभी जब पहली वही नाजिल हुई उसके बाद जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएँ, अब कल के सेशन में हम ये चीज़ें शुरू करेंगे। उतर कर हीरा से सुए कौम आया, ये देखें, उतर कर हीरा से सुए कौम आया, कल हमारा उनवान होगा इंशाल्लाह। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक औसाफ़ की शोहरत ऐसी थी कि जब पहली वही नाजिल हुई घबराहट की कैफियत में सैयदा खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए तो आपकी तसल्ली के लिए उन औसाफ़ का तज़किरा किया जो ज़ुबान जद आम थे। सैयदा खदीजा ने ये नहीं फरमाया था कि आप तो हीरा में जाके एतिकाफ़ करते हैं, आप तो रोज़े रखते हैं, आप अल्लाह के साथ इतनी राज़ो नियाज करते हैं, अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा, बल्कि फरमाया था कल्ला वल्लाह ला युख्ज़ीक अल्लाहु अबदा इन्नका लतसिलुर रहीम व तहमिलुल कल व तकसिबुल मअदूम व तुक्रिज़ ज़ईफ़ व तुईनु अला नवाइबिल हक़। तर्जुमा आप उस्ताद जी से अगर आज सुनना चाहें तो उस्ताद जी से सुन सकते हैं, और अगर इंतज़ार करना चाहें तो कल मैं आपको सुना दूँगा, जो एक कल का उनवान है। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक औसाफ़ के हवाले से आपने देखा कि ये सारे औसाफ़, ये नबुव्वत मिलने से पहले की बात है, नबुव्वत मिली नहीं अभी तक, उससे पहले आपके ये औसाफ़ थे, बेहतरीन आली अखलाक थे। व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत की शहादत है, ज़ात बारी ताला जिसने कायनात को पैदा किया उस ज़ात की शहादत है कि अखलाक की बुलंदी का और अखलाक की रफ़ात का जो भी मकाम और मरतबा हो सकता है आप सबसे आली मरतबे पे फ़ाइज़ हैं। नबुव्वत मिलने से पहले भी, नबुव्वत मिलने के बाद भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्दा आदात हया के बारे में सईद हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नई नवीली कंबारी दुल्हन जो रुखसती के वक़्त शर्म और हया महसूस करती है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे भी ज़्यादा बाहया थे, उससे ज़्यादा बाहया थे। हया एहसास, अच्छे के अच्छे होने का, बुरे के बुरे होने का, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हर वक़्त निगरान होने का एहसास हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी में जितना मौजूद था किसी और ज़ात में इतना मौजूद नहीं था। तो खैर आप इस चार्ट को देखिए, दुरूस और इबर
तो इसको इसबाक पढ़ लें अभी, ये इसको कल कर लें, इसको हम इंशाल्लाह कल कर लेंगे। ये जो हमने ये 40 साल तकरीबन ज़िंदगी का अभी तक हमने खुलासा किया, खुलासा भी आपके सामने पॉइंट्स में आ गया, और फिर हर हर पहलू से जो हमें इसबाक हासिल हो रहे हैं हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यतीम पैदा होने में जो इसबाक हैं, आपके बकरियां चराने में जो इसबाक हैं, आपके तिजारत करने में जो इसबाक हैं, आपके तिजारत के लिए मुख्तलिफ ममालिक में जाने के में जो इसबाक हैं, हजरे अस्वद की जो खाना काबा की जो तामीर है, तनसीब है हजरे अस्वद की, उसमें जो इसबाक हैं, मुबारक ज़िंदगी के एक एक पहलू में जो हमें मोटे मोटे इसबाक मिलते हैं, हम उनका तज़किरा इंशाल्लाह कल पे छोड़ते हैं। कल उनका तज़किरा करेंगे और उसके बाद फिर पहली वही से इंशाल्लाह आगाज़ करेंगे। थोड़ा सा हम देखेंगे भी जज़ीरे अरब में उस वक्त मज़ाहिब कौन कौन से पाए जाते थे, ताकि हम इस बात को तय कर सकें क्या नए मज़हब की ज़रूरत थी, और ज़रूरत थी तो क्यों ज़रूरत थी, क्या पहले मज़ाहिब जो हैं वो मुर्दा हो चुके थे, क्या उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी थी, उनकी हरारत ख़त्म हो चुकी थी, वो इंसानियत की रहनुमाई नहीं कर पा रहे थे, इसलिए नए मज़हब की ज़रूरत पेश आई। हम इस पर इंशाल्लाह थोड़ी बात करके फिर हम गारे हीरा और फिर उतर कर हीरा से सुए कौम आया और एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया, पलट कर रख दी जिसने एक आन में सबकी काया, रहा डरना बेड़े को मोजे बना का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का। इंशाल्लाह हम कल इस पर गुफ्तगू करेंगे, अभी किसी का कोई सवाल है कर लें, उसके बाद इंशाल्लाह हम सेशन ख़त्म कर लें।